नमस्कार दोस्तों, रात का है समय और बज रहे हैं अभी 12:40 का है समय। और बहुत सारे दोस्त पूछते हैं कि सर आप रात में ड्यूटी करते हैं, क्या आपको डर नहीं लगता? तो मेरे दोस्तों आदत हो जाती है कुछ समय बाद। और अभी आप देखो एक सेकंड, मैं 5 सेकंड के लिए बिल्कुल शांत होऊंगा और आप देखना कीड़े मकोड़ों की आवाज़ किस कदर आती है आपके पास। आपने आवाज़ सुनी होगी मेंढकों के टरटराने की, कीड़ों के आवाज़, और कई बार बहुत सारे जीव जंतुओं की आवाज़ें भी सुनने को मिलती हैं। कई बार सेक्शन में भेड़ियों की आवाज़ बहुत सुनने को मिलती है और कई बार डर भी लगता है, लेकिन आदत आ जाती है, आदत हो जाती है। इस आदत के बाद वो डेली की अपनी हैबिट में आ जाता है, तो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। और अभी भी देख सकते हैं आप, सुबह के मौसम में जब सुबह का समय होता है तब